हेलो, मैं कुमार सौरभ, सोलर एकेडमी में आपका स्वागत है। आज हम लोग देखने वाले हैं कुछ प्रोजेक्ट एलडीआर से रिलेटेड। आज एक प्रोजेक्ट देखने वाले हैं हम लोग कि वो प्रोजेक्ट कैसे काम करता है और वो कैसे आप उसे अपने घरों में बना सकते हो। मेरे बगल में ये एक दिख रहा होगा फ्रेम जैसा। एक्चुअली ये फ्रेम नहीं है, एक ये डोर है। मैंने छोटा बनाया है डेमो के तौर पे। ये एक डोर है, उसमें एलडीआर बेस्ड हमें प्रोजेक्ट दिखाने वाला हूँ। तो कैसे काम करता है मैं आपको बारी बारी से स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ। ठीक है, तो देखते हैं। ये मैंने डोर बनाया, ये एलडीआर बेस्ड है। इस डोर के अंदर कोई भी अगर पास करता है, ठीक है, तो एक सायरन बजेगा, आवाज बजेगा, सिक्योरिटी अलार्म है। ये डोर जो है सिक्योरिटी डोर है। इस डोर से अगर कोई भी पास करेगा तो वो अलार्म बजेगा। कैसे मैं दिखाता हूँ डेमो के तौर पे। दिख रहा होगा, मैं डोर से अगर हाथ डाल रहा हूं तो देखो हाथ डाला हुआ मेरा। या इधर से डालूं क्योंकि डोर है तो ये दोनों साइड से ओपन है, या इधर से डालूं या इधर से डालूं। ठीक है, तो ये मैं कहीं में हाथ डाल रहा हूं तो ये आपको सुनाई दे रहा होगा एक सायरन का आवाज बज रहा है। एक्चुअली ये होता क्यों है कि हमने ये क्या किया, यहाँ पे एक लेजर लाइट लगाया है। इस साइड में यहाँ लेजर लाइट लगा हुआ है। ठीक है, यहाँ एक लेजर लाइट लगा हुआ है, इसका रिफ्लेक्शन यहाँ एक मिरर है, मिरर लगा हुआ है यहाँ पे, मिरर पे पड़ता है। अब वो रिफ्लेक्ट ये ऊपर कर रहा है, यहाँ से फिर रिफ्लेक्ट हो रहा है यहाँ पे, यहाँ एक मिरर लगा हुआ है। ठीक है, फिर ये रिफ्लेक्ट कर रहा है यहाँ पे, फिर यहाँ से यहाँ रिफ्लेक्ट हो रहा है यहाँ पे। यहाँ हमने एक एलडीआर लगा रखा है। एलडीआर पे लेजर लाइट पड़ता है तो वो शांत रहता है, बजर नहीं बजता है। जैसे इस बीच में हम कहीं भी क्रॉस करते हैं तो क्या होता है कि लेजर लाइट के बीच में एक ब्रेक आता है और वो ब्रेक यहाँ पहुंच एलडीआर पे रोशनी नहीं देता। इस वजह से क्या एलडीआर क्या करता है, सर्किट को पूरा करता है और बजर बज जाता है। मैं आपको नजदीक से दिखाता हूं कि ये कैसे एलडीआर कनेक्शन किया हुआ है लेजर लाइट का और कैसे मिरर लगा हुआ है। जरा नजदीक लाते हैं, हम इस चीज को देखते हैं। सबसे पहले मैं आपको दिखाऊं कि यहाँ पे हमने एक बजर लगा रखा है। ये दिख रहा होगा, ये बजर है। ठीक है, और यहां से एक आपको एलडीआर लेजर लाइट दिख रहा होगा। देखो यहाँ पे, यहाँ से लेजर है, देखो ये रोशनी आ रहा है लेजर मेरी उंगली पे। जैसे ही मैं इसको रोक रहा हूं, जैसे इसको रोक रहा हूं लेजर को, तो ये बजर बज जा रहा है। इस साइड मैंने एक स्विच लगाया है और अंदर एक बैटरी है, इसके अंदर एक बैटरी लगा हुआ है। ठीक है, यहाँ स्विच लगा हुआ है, इसको ऑन करने पे ये सर्किट स्टार्ट हो जाता है। यहाँ एक बजर लगा हुआ है, ये बजर है। ठीक है, अब दिखाता हूं कि ये लेजर लाइट कहाँ जाता है। ये लेजर लाइट यहां से निकला हुआ है और यहां पहुंचता है। देखो यहाँ मिरर लगा हुआ है, यहाँ पर आपको लेजर दिख रहा होगा। मैं लेजर को जैसे रोकूंगा, देखो जैसे रोकता हूं बजर बजता है। अब ये यहां से जो लाइट है ये ऊपर रिफ्लेक्ट कर रहा है, यहाँ देखो, यहाँ पे। ठीक है, देखो यहां भी रोक रहा हूं तो लेजर लाइट यहां पड़ रहा है तो ये बजर बज रहा है। ये रिफ्लेक्ट कर रहा है फिर ऊपर यहाँ पे, यहां भी मिरर लगा हुआ है। देखो जैसे ही मैं हाथ डाल रहा हूं, रोशनी जैसे रुकता है मिरर पे तो बजर बजता है। अब ये ऊपर कहां पड़ रहा है, एलडीआर पे। नीचे आपको यहाँ पे एलडीआर दिखेगा, सर्किट दिखेगा। ये एलडीआर पे जैसे ही रोशनी पड़ रहा है तो शांत है। अब एलडीआर पे जैसे ही उंगली डालता हूं, देखो आगे में जैसे ही मैं हाथ डाल रहा हूं तो ये बजर बज जा रहा है। आप इस सर्किट को अपने घरों में भी लगा सकते हो। तो इस सर्किट को आप अपने घरों में भी लगा सकते हो, अपने सिक्योरिटी डोर के पास, अपना कोई भी दरवाजे के पास ऐसा सर्किट कनेक्शन कर सकते हो कि उस दरवाजे से कोई भी पास होगा तो एक बजर बजेगा घर में कि हाँ, आपको पता चलेगा कि कोई पास हुआ है। हालांकि आपको सामने से कुछ नहीं दिखेगा, ये सामने से आपको कुछ नहीं दिख रहा होगा, किसी को भी कुछ नहीं दिखेगा, को पता ही नहीं चलेगा कि यहाँ पे कुछ है, कोई कनेक्शन किया गया है, कुछ लेजर सिक्योरिटी अलार्म टाइप का कुछ है, किसी को कुछ नहीं पता चल रहा है। जैसे जब तक हाथ नहीं डाल रहे हैं हम या फिर कोई पास नहीं करेगा, मैं डेमो के तौर पे इसे छोटा बनाया हूं ताकि आसानी से आपको दिखा सकूं कैमरे में। इसे हम बड़ा बना सकते हैं मिरर लगा के, और उसे कोई पास करेगा तो बजर बजेगा। ठीक है, इस सिक्योरिटी को आप बना सकते हो। कनेक्शन कैसे करना है लेजर का, फिर अब ये जो कनेक्शन दिखा है स्पीकर का, फिर यहाँ एलडीआर का कनेक्शन कैसे किएगा, अगले वीडियो में बताऊंगा कि कनेक्शन इसका कैसे करना है। इस वीडियो के लिए इतना ही। हम लोग कैसा लगा आपको वीडियो, हमको जरूर कमेंट में बताएं, और अच्छा लगा तो लाइक करें। आप लोग लाइक नहीं करते हो
अच्छा लगा तो प्लीज लाइक करो ताकि मैं और अच्छे अच्छे वीडियो बना सकूं आपके लिए, ठीक है। और हाँ, सब्सक्राइब नहीं किए सब्सक्राइब कर लो। करना क्या होगा, आपको एक रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिखेगा, उसको क्लिक करना। जैसे ही क्लिक करोगे रेड कलर हट जाएगा, वो रेड नहीं रहेगा, ठीक है। अगर रेड है समझ लो सब्सक्राइब नहीं हुआ है। एक बार क्लिक करना होता है आपको, एक चैनल पे एक बार क्लिक करना होता है, तो रेड रहेगा तो क्लिक करना, सब्सक्राइब हो जाएगा। फिर एक घंटी का आइकन दिखेगा, घंटी क्लिक करना तो घंटी बज जाएगा। मतलब जब भी कोई वीडियो आएगा, मेरा कोई भी वीडियो जब अपलोड होगा तो ऑटोमेटिकली आपके पास वो वीडियो पहुंच जाएगा। आपको अलार्म एक सुनाई पड़ेगा कि हाँ ये कुछ नया मैसेज आया है, तो आपको पता चल जाएगा कि नया वीडियो मैंने अपलोड किया है, ठीक है। और अगर अब ये वीडियो आपको अपने फ्रेंड को देना है तो आप अपने शेयर कर सकते हो अपने फेसबुक आईडी पे या फिर अपने व्हाट्सएप ग्रुप में, ताकि ये वीडियो बाकियों तक पहुंच सके। अगले वीडियो में मिलते हैं और कनेक्शन को देखते हैं कि ये कनेक्शन कैसे किया गया है एलडीआर बेस्ड सिक्योरिटी अलार्म का, ठीक है। इस वीडियो के लिए इतना ही, थैंक यू।